हे एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप यू ऑल आर डूइंग वेरी वेल। आज है संडे और आज हम जा रहे हैं माता रानी के मंदिर जो है दिल्ली के चाणक्यपुरी में। अब क्योंकि ये हमारे यहाँ से बहुत दूर है तो इसलिए हम सुबह सुबह निकल गए और अभी बज रहे हैं सुबह के 6 और हम निकल गए हैं मंदिर के लिए। जा रहे हैं माता रानी के मंदिर। इसलिए इधर झूले भी होते थे, हम झूलते आए थे। जैसे कल गए थे ना, इधर तो झूला। सच माना न माना। और ये हम अब पहुंचने वाले हैं मंदिर, यहाँ से थोड़ा सा ही दूर है और ये है प्रसिद्ध शक्तिपीठ के नाम से जो कि है चाणक्यपुरी में। और यहाँ पे आप आओगे ना जब भी आपको बहुत शांति मिलेगी। अब यहाँ पे कोई रश नहीं होता। अभी आप जैसे जानते हो कि नवरात्रे चल रहे हैं लेकिन इस टाइम पे यहाँ पे जरा सी भी भीड़ नहीं है। और यहाँ पे आपको पूजा का सारा सामान मिल जाएगा। आपको थालियाँ मिल जाएंगी, आपको जो भी लेना है लाइक 51 रुपये की, 101 रुपये की, जितनी भी आपकी श्रद्धा है उस हिसाब से ले सकते हैं। यहाँ पे सारा सामान अवेलेबल होता है। और ये है भोलेनाथ जी इधर और इनके यहाँ पे शिवलिंग आपको मिल जाएगा, आप पानी चढ़ा सकते हैं आराम से। और ये हमने कर ली पूजा और अब हम जा रहे हैं बाहर। और यहाँ पे मिला हमको ये बहुत ही प्यारा सा एक पपी। ये इतना क्यूट था। आई थिंक ये हाइब्रिड ब्रीड थी कोई। इसके जो टीथ थे ना वो थोड़े से बाहर को थे और ये बहुत ही ज़्यादा क्यूट लग रहा था, बहुत ही ज़्यादा क्यूट था ये। और अभी के तो इसको बहुत ही मज़े आ गए थे। अभी को इसको प्यार करने का बहुत ही ज़्यादा मन कर रहा था। इसके दांत देख सकते थे कैसे थे, बहुत ही क्यूट लग रहा था ये वाला। और ये है बाहर यहाँ पे नेहरू पार्क। और ये वाला जो पार्क है ना ये बहुत बड़ा है, मतलब बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। और अब हम जा रहे हैं भैरवनाथ जी के मंदिर जो कि इस मंदिर से थोड़ी सी ही आगे है। और कहते हैं कि ये जो भैरवनाथ जी का मंदिर है ये बहुत पुराना मंदिर है और पांडवों ने इसको महाभारत के टाइम पे बनाया था। मतलब बिल्कुल भी यहाँ पे भी रश नहीं होता है ऐसा कि लाइन में खड़ा होना पड़े या कुछ। आप जाके आराम से दर्शन कर सकते हैं। और हम जब भी यहाँ पे आते तो हमेशा ये संडे को ही आते हैं और मोस्टली हम आते ही रहते हैं यहाँ पे, क्योंकि पार्क में भी घूमना हो जाता है सुबह और दर्शन भी हो जाते हैं भगवान जी के, तो अच्छा लगता है पूरा। मतलब बच्चा भी घूम लेता है और हम भी घूम लेते हैं, तो इसलिए हम यहाँ पे आते ही रहते हैं हमेशा। और ये अभी बजा रहा है घंटी जो कि उससे नहीं बजी क्योंकि वो थी बहुत ज़्यादा भारी। और ये है मंदिर। और ये है भैरवनाथ जी जिनकी यहाँ पे पूजा होती है। और यहाँ पे आप कभी भी आ सकते हो। ये सुबह 6:30 बजे से ओपन हो जाता है मंदिर और रात के 10 बजे तक ही खुला ही रहता है, तो आप कभी भी यहाँ पे आके दर्शन कर सकते हैं। कितनी बड़ी है, ऐसी होती है इसकी। मैं कर रहा हूँ, मैं तो प्यार कर सकता हूँ। ऐसे करते हैं, ऐसे
है तो ये कौन सा है? ईगल। ईगल। टच करियो। मैं तो कर सकता हूँ। डर रहा है वो तुमसे। काटेगा वो। अच्छा मीठा लेके आया मेरे लिए। नहीं, हाथ काट देगा वो। मिर्ची खाता है, देखो नीचे मिर्ची है। मीठा नहीं खाता। मिर्ची खाता है वो। मीठा दे देती तो फिर वो तात लेता। हाँ। नहीं खाएगा। ले। वो नहीं बोल रहा है। नहीं अरे मम्मी वो नहीं बोल रहा है। भूख लगी होगी सुबह सुबह यार उसको। और यहाँ पे अभी को पार्क घूमना था तो मैं उसको पार्क में घुमा रही थी। और ये है टी स्टॉल, क्योंकि सुबह सुबह मन कर रहा था चाय पीने का, तो इसलिए हमने यहाँ पे चाय भी पी ली। और अब हम जा रहे हैं सरोजनी नगर। वहाँ पे छोले भटूरे वाले हैं और वो बहुत ही अच्छे छोले भटूरे बनाते हैं। तो हम जब भी यहाँ पे आते हैं तो वहाँ पे डेफिनेटली जाते हैं और छोले भटूरे खा के आते हैं। अब क्योंकि आज मेरा फास्ट है तो इसलिए मैं तो खा नहीं सकती, लेकिन ये लोग तो खा सकते हैं। बोले यार भी बहुत अच्छा लड़का है। बोलो कुछ तो बोलो। नहीं मुझे बोलना। ये बोलो खाने जा रहे हैं, बोलो। हम छोले भटूरे खाने जा रहे 2 मिनट के बाद। 2 मिनट के बाद दूसरे मशीन पे तेरी मस्ती छोले चूल्हा पे छोड़ने जा रहे हैं। मुझे देना। अब यहाँ पे एक छोटी सी मार्केट है जिसमें आपको मिट्टी के सारे बर्तन मिल जाएंगे, लाइक स्टैचू आपको मिल जाएंगे, गमले आपको मिल जाएंगे। मेरे घर पे जो बुद्धा जी रखे हुए हैं वो मैंने यहीं से लिए थे। और उस टाइम भी हम मंदिर में गए थे और वहाँ से सरोजनी नगर जा रहे थे छोले भटूरे ही खाने। तो रास्ते में हमें ये मार्केट दिखी तो हमने यहाँ से परचेज़ कर लिए थे। और यहाँ हम पहुँच गए हैं सरोजनी नगर। और यहाँ पे है दुर्गा करके है शॉप का नाम, और इनके छोले भटूरे बहुत ही यम होते हैं। तो हम जब भी मंदिर आते हैं तो यहाँ पक्का आते हैं छोले भटूरे खाने। लेकिन अभी हो रहा था टाइम जल्दी, क्योंकि 8:30 बजे से ये स्टार्ट करते हैं छोले भटूरे बनाने, तो आज तो खा नहीं पाएंगे। अब उस साइड से हम ले रहे हैं लस्सी। और ये अभी को लगी थी बहुत तेज भूख यहाँ पे, तो उसको कुछ खाना था तो हमने उसके लिए चिप्स वगैरह ले लिए थे। उसके बाद उसको लस्सी भी चाहिए थी तो लस्सी भी ले ली थी। और अब इसके बाद हम सीधा घर जाएंगे। तो अब हम निकल गए हैं घर के लिए। आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा चैनल को। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। क्रीम पाउडर घसने की लेने